बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप सब लोगों की दुआओं के साथ मैं भी खैरियत से हूँ। अल्लाह ताला आपकी रिज़्क में बरकत डाले, आपकी सेहत में बरकत डाले और आपके दस्तरख़्वानों को हमेशा वसी रखे। शुरू करते हैं इसी के साथ आज की रेसिपी। माशाल्लाह से रमज़ान शुरू होने वाला है, रमज़ान की आमद है। तो रमज़ान की रेसिपीज़ में आपने अगर चिकन की ये रेसिपी ट्राई नहीं की तो फिर क्या किया। अफ्तारी में अगर आप एक दफ़ा ये चिकन बनाएंगे तो रोज़ इस चिकन को बनाना आपकी मजबूरी बन जाएगी, इतना मज़ेदार बनता है। चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आपने चिकन लेना है, चिकन को अच्छे से आपने धो लेना है। ये मेरे पास 1 किलो चिकन है, 1 किलो चिकन की रेसिपी मैं आपको दे रही हूँ, ठीक है। इस तरह से आपने लेग पीस के अंदर डीप कट्स लगाने हैं ताकि मसाला जो है वो अंदर तक चला जाए। अच्छा, आपने अगर इसको फ़ौरन से बनाना है तो फिर ये रेसिपी आपने एज़ इट इज़ इसको आपने फ़ॉलो करना है। लेकिन अगर आपने इसको मैरिनेट करके फ्रीज़ करना है तो भी मैं आपको बताऊँगी कि आपने कैसे करना है, ठीक है। अभी फ़िलहाल आपने तमाम चिकन को इस तरह से कट्स लगा लेने हैं क्योंकि मैं इसको मैरिनेट करके नहीं रखने वाली। तो इसके अंदर 1 चम्मच भरकर आपने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देना है। इसके बाद आपने 2 टेबलस्पून भरकर इसके अंदर सूखा धनिया और ज़ीरा भुना हुआ और दरदरा सा कुटा हुआ डालना है। इसके बाद आपने 1 टेबलस्पून भरकर इसके अंदर चाट मसाला डालना है। हाफ़ टेबलस्पून आपने इसके अंदर धड़ा मिर्च का ऐड करना है। फिर आपने इसके अंदर हल्दी 1 टीस्पून ऐड करनी है और 1 टीस्पून ही आपने इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना है। फिर इसके बाद आपने इसके अंदर 1 से 2 टेबलस्पून वाइट सिरका इस्तेमाल करना है और 1 से 2 टेबलस्पून ही आपने इसके अंदर सोया सॉस डालना है और 2 अदद आपने लीमू डालने हैं, लीमू का जूस डालना है, ठीक है। अच्छा, मसाले यही हैं, आपने बिल्कुल बाहर का कोई भी मसाला इसके अंदर यूज़ नहीं करना, बेसिक से मसाले हैं। नमक ऐड करना है लास्ट पे आपने और आपने तकरीबन 2 पिंच इसके अंदर फूड कलर, ऑरेंज फूड कलर ऐड करना है जो बिरयानी में डालते हैं। 1 अदद आपने इसके अंदर अंडा इस तरह से तोड़ के डाल देना है। अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एज़ इट इज़ आपने सेम इसी तरह रेसिपी को फ़ॉलो करना है। अच्छा, अगर आपने इसको फ्रीज़ करना है तो बस इस तरह से यही मसाला लगाकर आपने इसको फ्रीज़ कर देना है। फ्रीज़ कैसे करेंगे? अगर आपके पास ज़िप-लॉक बैग है उसमें फ्रीज़ कर दें, नहीं तो आप इसका जो ढक्कन वाला डब्बा होता है ना, मतलब जो बॉक्स होता है उसके प्लास्टिक का, उसके अंदर आपने इसको बंद करके रख देना है फ्रीज़र में। और जब भी आपने निकालना है ना, फिर उसके बाद क्या स्टेप करना है मैं वो भी आपको बताऊँगी। अच्छा, मैंने चिकन को मिक्स कर लिया है। अब आपने इसके ऊपर डालना है 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर का डालना है, 1 टेबलस्पून आपने इसके ऊपर डालना है मैदे का और 2 टेबलस्पून आपने इसके ऊपर डालने हैं बेसन के। जब आपने चिकन को फ्रीज़ करना है ना, फ्रीज़ करके जब आप उसको डिफ्रोस्ट करेंगे, निकालेंगे, तो आपने फ्राई करने से पहले ये जो ऊपर मैंने कॉर्नफ्लोर, मैदा और इसके ऊपर बेसन लगाया ना, तब आपने फ्रेश ही लगाना है और फ्रेश ही उसको फ़ौरन से आपने फ्राई कर लेना है। ये देखिए जी, कोटिंग आपने ज़्यादा नहीं भर-भर के करनी, बस इस तरह से हल्की-सी कोटिंग हमने चिकन के ऊपर करनी है। इससे बहुत ज़बरदस्त से क्रिस्प आएगा और अंदर से जूसी, सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी बनेगा। एक तरफ हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। अच्छा, ऑयल को आपने ज़्यादा गर्म नहीं करना। आपको पता ही होगा कि चिकन को जब हम फ्राई करते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में नहीं डालते, वरना वो ऊपर से जो है वो पक जाता है और अंदर से कच्चा रह जाता है। ये देखें जी, अब एक तरफ से मैंने तकरीबन 8 मिनट या 9 मिनट लगे होंगे मुझे, मैंने एक तरफ से पकाया है। अभी इसकी साइड चेंज करेंगे। जब भी आपने चिकन को फ्राई करना है, आपने चिकन को जब ऑयल में डालना है तो आपने उसको हिलाना बिल्कुल भी नहीं है, वरना वो ना तो क्रिस्पी बनेगा और उसके ऊपर से जो क्रिस्प होंगे ना वो उतर जाएँगे। ये देखें जी, अब माशाल्लाह से हमारा दूसरी साइड से भी चिकन अच्छे से पक चुका है और ये देखिए आपके सामने है किस तरह से चिकन ने हड्डी तक को छोड़ दिया है और इतना सॉफ्ट, इतना जूसी और इतना मज़ेदार। रमज़ान में इसको ज़रूर आपने बनाना है। अपनी इफ्तारी में इसको बनाकर आपने ज़रूर अपने घर वालों को खिलाना है। सब आप पर खुश हो जाएँगे और इफ्तारी करने का मज़ा आ जाएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, प्यारा-सा कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट बहुत अच्छी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।